लेट्स मेक सोया चंक्स पुलाव। तो सबसे पहले मैंने आलू प्याज को अच्छे से बारीक कट कर लिया था और फिर मैंने गर्म पानी में सोयाबीन को उबाल लिया था। फिर उसी बर्तन में मैंने प्याज फ्राई कर लिए, डीप फ्राई होना चाहिए ये प्याज। ऐसा ब्राउन हो जाए तो मैंने प्लेट में निकाल लिया था। फिर उसी कढ़ाई में डाला मैंने ऑयल, जीरा और कुछ खड़े मसाले और तेज पत्ता और मिर्ची। फिर उसमें डाला मैंने प्याज, उसे अच्छे से थोड़ा सौटे होने दिया। प्याज फ्राई हो गया था, उसमें ऐड किया मैंने टमाटर और आलू और सोयाबीन। मैंने इसे 1-2 मिनट तक पकाया। उसमें ऐड किया मैंने नमक ताकि ये अच्छे से पक जाए। फिर मैंने इसमें सारे बेसिक से मसाले ऐड किए, उसे तेल छोड़ने तक अच्छे से पकाया। जब अच्छे से फ्राई हो चुका था फिर इसमें ऐड किया था मैंने चावल। 1-2 मिनट पकाने के बाद ऐड किया था मैंने 2 गिलास पानी। लास्ट में डाला था मैंने फ्राई प्याज। ज़्यादा भूख लगी थी कि मैं इसकी फ़ोटोज़ वीडियोज़ लेना सारी भूल चुकी थी।